समस्त नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब करूँ। पाखे था बेल आइकन टी प्रेस करूँ। जहाँ मो नुआ वीडियो छाड़ी सर्वप्रथम आप देखिपारे। यहाँ मो फार्म बर्तमान 29 टी अच्छा छेली। ब्लैक बेंगल 27 टा आ गोटे सिरोही ब्रीडर गोटे बारबरी आ सिरोही मिक्स गोटे फीमेल टे गोटे गाई मध्य रखी भीतर पोक कीट ये सब सफा करने दीटा कुकुड़ा अच्छा आप देखिपे वीडियो रे। देखो गाई तार बाछुरी बर्तमान खरा दिन स्टार्ट हो जाऊँगी तो एम चरियार से किसी व्यवस्था नहीं। ये देखो बारबरी असी रही मिक्स ब्रीडटा ये छेली समस्त मारते तो बंधा ही रखाई कहीं मो छेली प्राय प्रेगनेंट छेली अच्छा 10 ରୁ 12 प्रेगनेंट छेली अच्छा। यहाँ मोर सिरोही ब्रीडर 10 मास छुआ प्राय 28 ରୁ 30 केजी अच्छी ओजन। बैग मुझे 2 मास आनी देखो आज्ञा देख पार्टी। ठीक अच्छे वीडियोटी आपको पसंद लगे लाइक करूँ और शेयर भी करूँ। धन्यवाद।